হাতির মৃত্যুরোধে শুরু হলো প্রযুক্তির ব্যবহার উত্তরবঙ্গের গুলমা থেকে আলিপুরদুয়ার পর্যন্ত একশো আট কিলোমিটার বিস্তৃত অংশে ইন্ট্রিউশন ডিটেকশন সিস্টেমের পরীক্ষামূলক প্রয়োগ শুরু হয়েছে ডুয়ার্সের জঙ্গল এলাকায় এই প্রযুক্তি ব্যবহার করা হচ্ছে গুলমা এবং সেবক থেকে নাগরাকাটা ও মাদারিহাট হয়ে আলিপুরদুয়ার জংশন পর্যন্ত এই প্রযুক্তি ব্যবহার করা হবে উত্তর পূর্ব সীমান্ত রেলের চিফ জেনারেল ম্যানেজার চেতন শ্রীবাস্তব জানিয়েছেন বন্যপ্রাণীদের বাঁচাতে এই উদ্যোগ ये सिस्टम पहली बार जो है ये एलिफेंट इंक्लूजन डिटेक्शन सिस्टम कहलाता है लेटेस्ट फाइबर बेस्ड टेक्नोलॉजी पर है ये और ये 2022 में अक्टूबर में सबसे पहली बार एक्सपेरिमेंटल बेसिस में नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे में लमडिंग डिवीज़न में और अलीपुरद्वार डिवीज़न में छोटे से कॉरिडोर में जो नॉमिनेटेड कॉरिडोर है एलिफेंट में उस पर लिखाया गया था और डेढ़ दो साल में हमारा जो एक्सपीरियंस हुआ कवर था एक भी एलिफेंट की डेथ नहीं हुई क्योंकि उसमें जो अलार्म हम लोगों को मिलते हैं ये सिस्टम इंस्टॉल होने के बाद में स्टेशन मास्टर को रियल टाइम बेसिस पे एलिफेंट का कहीं भी 20 से 30 मीटर की फिडिटी में यदि ट्रैक के आसपास यदि एलिफेंट का मूवमेंट है तो सिस्टम सेंस करके सिग्नल डायरेक्टली स्टेशन मास्टर के पास आता है जहाँ उसको स्क्रीन में उसको किलोमीटर नंबर दिखाई देगा वहाँ पर मैं ये हाथी का मूवमेंट है अब हम लोगों ने क्या किया था दो साल डेढ़ साल की टेस्टिंग के बाद में जब ये सिस्टम फुल प्रूफ हम लोगों को सामने आ गया क्योंकि फ़र्स्ट टाइम है